जय जगन्नाथ ओडिशावासी आज हेउची जून 9 तारीख रविवार जदि आपण मानकु आम वीडियो पसंद आसुची ताले लाइक कर दियंतु एवं सब्सक्राइब कर दियंतु एवं जदि किछि सजेशन अछि ताले कमेंट सेक्शन में निश्चिंत भाव में करंतु। चलंतु नजर पकेइबा आजिर गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। राज्य राजनीति रे हईचई नवीन निवास रे अरुण पटनायक। नवीन निवास रे अरुण पटनायक अछंती। एही खबर गतकाली संध्या रे राज्य राजनीति रे हटचट खेलाइछि। बीजेडी सभापति नवीन पटनायक बड़ भाई प्रेम पटनायक पुओ हेउचंती अरुण। सूत्र अनुसार जनापड़ी कि शुक्रवार संध्यारे अरुण भुवनेश्वर रे पहुंची से सीधा नवीन निवास को जाइथिले। एही समय रे बीजेडी नेता कार्तिक पांडियान और सांगठनिक संपादक प्रणव प्रकाश दास मध्य नवीन निवास रे पहुंची। किछि समय पर नवीन निवास रु फेरिथिले पांडियान और प्रणव। हेले अरुण नवीन निवास रे रहिथिबार जनापड़ी। निर्वाचन रे बीजेडी रो पराजय पर अरुण को ओडिशा गस्त को नहीं राजनैतिक महल रे नाना आकलन करा जाउछि बोली कुहा जायछि। परवर्ती खबर ग्रीष्म अवकाश पर खोलिबो विद्यालय। एही सबु व्यवस्था पाई दियागला निर्देश। राज्य रे ग्रीष्म अवकाश पर विद्यालय गुड़िक खोलिबाकू थिबारु एहार पूर्वरु स्वच्छता सुनिश्चित करबाकू विद्यालय और गणशिक्षा विभाग निर्देश दैछंती। आसंता 18 तारिख रे स्कूल खोलिबारु एहार एक सप्ताह पूर्वरु समस्त सरकारी एवं सरकारी अनुदान प्रस्त उच्च माध्यमिक उच्च प्राथमिक और प्राथमिक विद्यालय गुड़िकर श्रेणीगृह और परिसर को सफा करने सह आसबाब पत्र और पानी टांकी सफा करने उपर विभाग गुरुत्व प्रदान करिसेंती। सेही भली छात्र छात्री मानक मध्याह्न भोजन निमंते रोषेई घर और अन्यान्य आनुषंगिक व्यवस्था करने लगी निर्देश दिया जायछि। एही कार्य सुनिश्चित करने लगी विद्यालय खोलिबार गोटे दिन पूर्व अर्थात 17 तारिख रे समस्त शिक्षक अण शिक्षक कर्मचारी विद्यालय आसीबा नहीं बाध्यतामूलक करा जायछि। परवर्ती खबर येलो अलर्ट जारी करिछि। आज 25 जिले में कुटिब वर्षा। राज्य में प्रबल गरम गुळुगुळी मध्य केतेक स्थान में वर्षा जारी रही फल तातीरु सामान्य आश्वस्ति पाइछंती लोक माने। मौसुमी अपेक्षा रहिछंती लोक माने। एहा पूर्वरु हालुकारु मध्य धरणर वर्षा हेबारु ताती तापमात्रा कम होईछि। गत 24 घंटा मध्य राज्य में मयूरभंजर कप्तिकदारे 57 मिमी वर्षा रेकर्ड होईछि। चांदुआरे भी 37 मिमी वर्षा रेकर्ड करा जायछि। एहा छडा रायगड़ा काशीपुर जाजपुर कोरई रे 29 मिमीर वर्षा रेकर्ड करा जायछि। वर्तमान राज्य उपरे कोनोसी निर्दिष्ट पाणीपाग नियमकर प्रभाव नाही। तेबे पड़ोशी राज्यर पाणीपाग नियामक जोगु राज्य में मध्य एहार आंशिक प्रभाव पड़िछि। फल आज 25 राज्य में हालुकारु हालुका धरणर वर्षा हेबा नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। परवर्ती खबर 9995 पद पूरण पाई आरंभ हैला ऑनलाइन आवेदन। बैंकिंग सेक्टर रे कार्य करबाकू इच्छुक थिबा समस्त विद्यार्थी मानक पाई आसीछि एक बड़ खबर। इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकिंग पर्सनल सिलेक्शन तरफरु एक नोटिफिकेशन प्रकाश पाइथिबा बेले ऑफिसर स्केल 1 स्केल 2 स्केल 3 और ऑफिस असिस्टेंट पद पूरण हेबो। इच्छुक प्रार्थी माने तले दिया जायथिबा विज्ञप्ति को जाई भल भाव में पढ़ी ऑनलाइन रे आवेदन करने को अनुरोध करा जाउछि। जून 7 रु ऑनलाइन पंजीकरण और पेमेंट फीस दाखल प्रक्रिया आरंभ हो जाइथिबा बेले आसंता 27 तारिख रे ताहा समाप्त हेबो। प्री एग्जाम ट्रेनिंग पाई प्रार्थी माने जुलाई मासरे कॉल लेटर डाउनलोड करि परिबे। जुलाई 22 रु 27 पर्यंत पीईटी अनुष्ठित हेबो। अगस्त मासर प्रिलिमिनारी परीक्षा हेबो और अगस्त सेप्टेम्बर रे रिजल्ट मध्य घोषित कर दिया जिवो। सेप्टेम्बर अक्टोबर मासरे मुख्य परीक्षा हेबो और अक्टोबर रे रिजल्ट घोषित हेबो। अक्टोबर नवेम्बर रे इंटरव्यू पाई डका जिवो और नवेम्बर मासरे एहार फलाफल प्रकाश पाइजिवो। आसंता मास जनवरी मासरे योग्य प्रार्थी को नियुक्ति दियाजिबार संभावना रही। परवर्ती खबर पांडियान को विरोध रे ईडी रे अभियोग। बीजेडी नेता वीके पांडियान को विरोध रे ईडी रे अभियोग होईछि। दिल्ली स्थित ईडी मुख्य कार्यालय रे एही अभियोग करा जायछि। श्री जगन्नाथ सेना पक्षरु एही अभियोग होईछि। जगन्नाथ सेना आवाहक प्रिय दर्शन पट्टनायक कहते पांडियान क्षमतार अपव्यवहार करी ओडिशार शासन व्यवस्था को कब्जा करी व्यापक दुर्नीति करिसेंती। खणी नगर उन्नयन अबकारी राजस्व तथा अनेक विभाग में से तांको सहयोगी सह व्यापक अर्थ दुर्नीति करिसेंती। केवल सेतिकी नुहे कोटी कोटी लोकंक आस्थार प्रतीक महाप्रभु जगन्नाथ को अपमान करिसेंती। अर्पण रथ आड़ महाप्रभु को बुलाई वीके पांडियान मगाई से कहते एहार जी प्रतिवाद कला ताकू मिछ मामलार हैरान करा जायतिला। तेबे महाप्रभु कहारी गर्व रखी नांती किंबा रखिबेनी। पांडियान को महाप्रभु क्षमताच्युत सेथिपाई करिसेंती। परवर्ती खबर पांडियान को क्लीन चिट देइछंती नवीन पटनायक। राज्य में बीजेडी पराजय पर वीके पांडियान को नहीं जारी रही बद मध्य
दलर सुप्रीमो नवीन पट्टनायक मुह खोली से पांड्यान को क्लीन चिट देइछंती और कहिछंती से बहुत भल काम करिछंती। से कहिछंती पांड्यान को नहीं चली समालोचना को मु निंदा करुछि। राज्य में बीजेडी विपर्जय लगी पांड्यान को ही दायी कर जाउछि। ताकू बीजेपी माने टार्गेट करुछंती। नवीन पट्टनायक लोकप्रियता और 24 वर्षर स्वच्छ शासन सत्वे चलित निर्वाचन में से हारिबार मुख्य कारण हेउछंती पांड्यान बोली लोक माने कहउछंती। साधारण जनता ठारू आरंभ करी दल मध्य बहु नेता मध्य पांड्यान को दायी करुछंती। एबे से नहीं नवीन पट्टनायक मुह खोली और कही जे पांड्यान हेउछंती बहुत भल काम करिछंती एवं तांकू लोक माने निंदा करुछंती। परवर्ती खबर OJEE 2024 रिजल्ट प्रकाश पाइला। ओडिशार जुग्म प्रवेशिका परीक्षार फलाफल प्रकाश पाइछि। प्रार्थी माने परवर्ती खबर नीट रो अनियमित मामला IIM रो CBI जांच दाबी सुप्रीम कोर्ट जिबाको फिजिक्स वाला पक्षरु मध्य घोषणा हो जाइछि। नीट अर्थात जातीय योग्यता प्रवेशिका परीक्षा 2024 रो फलाफल समग्र देश रे छात्र छात्री मानकु द्वंद्व पकाइछि। फलाफल बातिल करा जाऊ किंबा पुनर्बार परीक्षा करा जाऊ बोली दाबी करी छात्र एवं सेमानक अभिभावक माने सारा देश रे विरोध करुछंती। ऑल इंडिया रैंक रे 67 जन छात्र समान केन्द्र रे 6 जन टॉपर्स। ग्रेस मार्क एवं एहा पूर्वरु पेपर लीक मामला को नहीं जातीय परीक्षा एजेंसी NTA ऊपर प्रश्न उठिछि। यह भितर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन जूनियर डाक्तर नेटवर्क नीट 2024 रे होइतिबा अनियमित घटनार CBI तदंत दाबी करिछि। अन्यपटे किछि एजुकेशन प्लेटफॉर्म एही रिजल्ट को विरोध करने को लगिलेनी। एजुकेशन प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला CEO अलक पांडे नीट फल को विरोध कर सुप्रीम कोर्ट जावाक घोषणा करिसेंती। एने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X एवं यूट्यूब रे एक वीडियो पोस्ट करिसेंती। एथिरे से नीट परीक्षा रे होइतिबा अनियमितता को नहीं चिंता व्यक्त करिसेंती। एहा सहित से कहिसेंती प्री मेडिकल परीक्षा देथिबा लक्षाधिक छात्र छात्री भ्रमित और विवृत होइसेंती। अनियमितता को नहीं से परीक्षा परिचालना दायित्व रे थिबा NTA को जवाब मागिसेंती। मात्र एजेंसी पक्षरु कोनोसी उत्तर एबे जाए मिली नाही। परवर्ती खबर पदोन्नति ना रे 10 लाख नहीं गले बीजेडी रो नेता। दुर्नीतिग्रस्त बीजेडी नेता जड़े डाक्तर को चलू करदे। पदोन्नति ना रे डाक्तर ठारू नहीं गले 10 लाख टंका नेबा परे एबे धरा छुआ देउना टंका मागिले धमक देउथिबार अभियोग होईछि। एपरी अभियोग आसीछि मयूरभंज जिल्लारो ठकामी रे शिकार होइतिबा डाक्तर को अभियोग परे रायरंगपुर थाना पुलिस मामला रुजु करी घटनार तदंत चलाइछि। डाक्तर सागर चंद्र नायक 2018 मसीह रायरंगपुर उपखंड चिकित्सालय रे वरिष्ठ भेषज विशेषज्ञ भाव जोग देथिले। सही समय तांको सह बीजेडी रो वरिष्ठ नेता रतिकांत परीक्षांक देखा साक्षात होइतिला। परे उभयंक भितर संपर्क गढ़ी उठितिला। एहार सुजोग नै बीजेडी नेता परीक्षा तांकू एस्टिमेट कराई देइथिबाकू कहितिले। एहा परे से 20 लाख टंका मध्ये मागिथिले। डाक्टर नायक पदोन्नति लाभरे तांकू 2टी किस्ती रे 10 लाख और 7 लाख नगद टंका देइथिले। टंका नेबाकू दीर्घ 3 दिन बीतीगला हेले तांको पदोन्नति घटी नथिला। परवर्ती खबर 2024 लोकसभा निर्वाचन फलाफल आमको कौन सबु शिक्षा देला आसंतु जानिबा। अष्टादश लोकसभा निर्वाचन फलाफल प्रकाश पाइबा परे एबे देश रे नुआ सरकार गठन हेबो। आसंता 9 तारिख संध्या 7:15 रे देशर नुआ प्रधानमंत्री भाबे नरेंद्र मोदी शपथ ग्रहण करिवे। एथिपाई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मंजूरी प्रदान कर सारिछंती। चलित निर्वाचन में मोट 543 आसन मध्यरु बीजेपी सर्वाधिक 240 आसन जीतिथिबा बेले कांग्रेस 69, समाजवादी पार्टी 37, तृणमूल कांग्रेस 20, DMK 22, TDP 16, JDU 12 आसन रे जीतिथिले। TDP और JDU सहित मेंट करी जातीय गणतांत्रिक मेंट NDA कैबिनेट गठन करिवे। तेबे 2024 लोकसभा निर्वाचन फलाफल आमको अनेक शिक्षा देछि। विश्वर सर्वबृहत गणतांत्रिक राष्ट्रर मतदान मानकु आदय हालुका भावे नेबा उचित नुहे। विगत किछि वर्ष मध्य देशर भोटर माने निजर मतदान अधिकार माध्यम राजनैतिक परिपक्वतार प्रमाण देइछंती। सबुतारु शक्तिशाली नेत्री इंदिरा गांधी जरूरीकालीन परिस्थिति रे कारणरू केवल क्षमता हराइथिले। से निज निर्वाचन मंडली पराजय वरण करथिले। परवर्ती समय रे 3 वर्षरू कम समय मध्य से पुनर्बार क्षमता को फेरिथिले। कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी और जनता दल परी एकाधिक राजनैतिक दल मानकु मतदाता माने क्षमतारू बाहर कर देथिले। फल एसबू दल मानकर असली सामर्थ्य जना पड़िथिला। अनेक समय मतदाता माने धर्म निरपेक्ष रास्तारू दूरेई जाइथिले। मात्र परवर्ती समय से माने निजर भूल को अनुभव करने सहित राजनीति सहित धर्मर मिश्रण विरोध में मतदान जाहिर करथिले। 2024 साधारण निर्वाचन में बीजेपी जनता को प्रभावित करने किछि प्रसंग को सामना को आनिथिला। सेथि मध्यरे रहिथिला मुद्रास्फीति,
बेरोजगारी, कृषि और वंचित जनसाधारण। भाजपा मुख्यतः धर्म और अन्य भावात्मक प्रसंग उपर ध्यान केन्द्रित करथिला। बीजेपी हिंदुत्व एजेंडा को आधार कर प्रतिष्ठा होइथिला। अयोध्या राम मंदिर निर्माण करने दलर एक जातीय प्रसंग थिला। यह दल को पुणी थरे क्षमतासीन करैबा परे दलर शीर्ष नेतृत्व विश्वास करथिले। देशर हिंदुत्व जनसंख्या यथेष्ट अधिक रही हैं अतीत दल हिंदुत्व एजेंडा को नहीं झुंटी पड़ता और एथर मध्य सफलता पाई नथिला। फैजाबाद अधीन अयोध्या आसुवा बेले सही निर्वाचन मंडली रे हिंदुत्व एजेंडाधारी यही दल पराजय वरण करथिला। यह भारत को हिंदू राष्ट्र में परिणत कर स्वप्न पथर एक शक्त आगत थिला। परवर्ती खबर अफगानिस्तान विपक्ष में बड़ पराजय पर भांगी पड़े केन विलियमसन। जानतु से कौन कहले। न्यूजीलैंड परास्त करी अफगानिस्तान 2024 रे T20 विश्वकप रे तृतीय ओलट पालट करछि। यह पूर्व अमेरिका पाकिस्तान को परास्त करी टूर्नामेंट रे बड़ झटका देथिला। अफगानिस्तान विपक्ष में पराजय पर न्यूजीलैंड अधिनायक केन विलियमसन बहुत दुखी देखा जाउथिले। पराजय हेतु विलियमसन संपूर्ण भांगी पड़िथिबार मध्य देखा जाउथिले। मैच पर अधिनायक कहते जे यहाकू यथाशीघ्र भूली परवर्ती मैच उपर ध्यान देवाकू पड़िबो। मैच पर न्यूजीलैंड रो अधिनायक केन विलियमसन कहते जे सर्वप्रथमे अफगानिस्तान को अभिनंदन। सेमाने आम ठारू सबु दिगरे भल प्रदर्शन करिसेंती। एही पिच रे लक्ष्य रे पहुँचीबा से निज विकेट संचय करी भल स्कोर करथिले। दलर अभ्यास अभाव विषय रे केन विलियमसन कहते एही मैच पाई खेलाड़ी माने अभ्यास रे कठिन परिश्रम करथिले किंतु यह कष्टसाध्य थिला एवं आमको शीघ्र आगको बढ़ाक पड़े। परवर्ती खबर विमान दुर्घटना रे प्राण हराइले अपोलो 8 रो महाकाशचारी विलियम आंडर्स। दिने से चंद्र रे पाद थापिथिले। पृथ्वी डेई अंतरिक्ष यान रे जाइथिले महाकाश। चंद्रर पछपटू उठाइथिले पृथ्वी उदयर दृश्य। हेले एक विमान दुर्घटना रे चलीगला तांकर जीवन। अपोलो 8 रो पूर्वतन महाकाशचारी अवसर प्राप्त मेजर जनरल विलियम आंडर्स परलोक हो जाइछि। एक विमान दुर्घटना रे मृत्युवरण करिसेंती विलियम आंडर्स। चंद्र परिक्रमा करिथिबा प्रथम 3 जण महाकाशचारी मध्यरु जणे थिले विलियम आंडर्स। 1968 रे अवसर प्राप्त मेजर जनरल विलियमसन महाकाशरू प्रथम आर्थराइज फोटो उठाई पृथ्वी को छाई नील निर्बल एही फोटो विषय विलियम आंडर्स कहते जे स्पेस प्रोग्राम पाई एही फोटो हेउची तांकर गुरुत्वपूर्ण अवदान। महाकाशरू देखा जाउथिबा पृथ्वीर प्रथम रंगीन फोटो। यह आधुनिक इतिहासर अन्यतम गुरुत्वपूर्ण फोटो कारण यह मनुष्यर ग्रह को देखिबारे परिवर्तन करिथिला। परवर्ती खबर विधानसभा रे बसिबे 107 कोटिपति। कोटिपति प्रार्थी को भरोसा करुछंती भोटर। एथर विधानसभा रे बीजेपी रु 52, बीजेडी रु 43, कांग्रेस रु 9 कोटिपति विधायक होइछंती। गरीब प्रार्थी अपेक्षा कोटिपति को भरोसा कर भोटर। 2009 निर्वाचन में 33 जन कोटिपति विधायक को बाछी जनता। तापरठू यही ग्राफ धीरे धीरे बढ़िबारे लागिछि। 2014 रे 78 जन, 2019 रे 95 जन कोटिपति विधानसभा माड़ी। एथर 107 कोटिपति विधायक मुंडरे सुना कलश ढाली जनता। शुक्रवार प्रकाशित एडीआर रिपोर्ट रु यही तथ्य सामना को आसी। जी जेतिकी पैसा देला ताको सेतिकी भोट देवाकू पड़ुछि। सेतिपाई कोटिपति विधायक माने जाउछंती विधानसभा को। परवर्ती खबर डेनमार्क प्रधानमंत्री ऊपर आक्रमण माड़ी बसिले सुरक्षाकर्मी। स्लोवेकिया प्रधानमंत्री ऊपर पिच रास्तार आक्रमणर सम्मुखीन होइछंती डेनमार्क प्रधानमंत्री मटे फ्रेडरिक्सन। प्रधानमंत्री ऊपर एपरी आक्रमण घटना समस्त देशवासी को स्तब्ध कर देथिया बेले एथिरे तांको कोनोसी आघात लागि नथिवार जणा पड़िछि। पुलिस तुरंत अभियुक्त को गिरफ करी पचराउचरा करुछि। प्रधानमंत्री कार्यालय मिलिथिबा सूचना अनुसार शुक्रवार संध्यार कैम्पेनहेगन रे प्रधानमंत्री ऊपर एक व्यक्ति अतर्कित भाव आक्रमण करथिला। व्यक्ति जनक प्रधानमंत्री कांध को धक्का दे तले पकाई देथिला। एहा पर से घटनास्थल फेरार हेबाक उद्यम करुवा बेले तांको सुरक्षाकर्मी माने माड़ी बसिथिले। एही आक्रमण रे मटे फ्रेडरिक्सन आहत होई नथिले। परवर्ती खबर ब्रिटेन रे गच्छित 100 टन सुना काहीकि आनिला भारत कारण कहले आरबीआई रो गवर्नर। भारतीय रिजर्व बैंक गवर्नर शक्तिकांत दास शुक्रवार कहिसंती जे केंद्रीय बैंक ब्रिटेन रु 100 टन सुनार भंडार भारत आनिछि। 2023-24 आर्थिक वर्ष रे आरबीआई ब्रिटेन रे संगृहित निजर 100 टन सुना को घरोई ट्रेजरी मानक ट्रांसफर करिछि। एहा 1991 मसीहा परठारु सबुठारु बड़ सुना ट्रांसफर। 1991 मसीहा रे वैदेशिक मुद्रा संकटर मुकाबिला निमंते घरोई सुनार एक विशाल अंश को बंधक करिया पई ट्रेजरी मानक बाहर करा जायतिला। दास कहिसंती जे विदेश रे रखा जायतिबा सुनार मात्रा दीर्घ समय स्थिर थिला। गत वर्ष मानकर तथ्य कहूछि जे रिजर्व बैंक निजर भंडार अंशविशेष रूपे सुना क्रय करुछि और यह मात्रा भी बढ़ुछि।
आम पाखरे घरोई भंडार मानर क्षमता रही एणु यही निष्पत्ति निगला जे भारत बाहर रखा जाइता सुना को आनी देश में रखा जाऊ। दास कहते जे यार कारण केवल एतिक देश में भंडार सुविधा थाई विदेश में सुना रहिबो काहेकि यार कौन अन्य अर्थ